नाक बंद हो रही है और थ्रोट भी इरिटेट, एक सिंपल वार्म ड्रिंक बहुत इफेक्टिव रिलीफ दे सकता है। हल्दी पेपर वाला दूध कंजेशन और थ्रोट दोनों इरिटेशन को कम करता है। हल्दी की सूथिंग प्रॉपर्टीज, काली मिर्च का पेपरिन और गर्म लिक्विड, ये कॉम्बो म्यूकस को लूज करता है और थ्रोट को काम करता है। दूध या वेज को हल्की हीट पर गर्म करो, 1 से 2 पिंच हल्दी, 1 पिंच काली मिर्च ऐड करो, थोड़ा सिमर होने दो, फिर वार्म सिप करो। रात में सोने से पहले लेना बेस्ट है, बॉडी को काम करता है और ब्रीथिंग इजी लगती है। सीजनल कोल्ड कफ हो तो ये गर्म हल्दी और काली मिर्च ड्रिंक जरूर ट्राई करो। ऐसे सिंपल रेमेडीज के लिए चैनल को फॉलो करो। स्टे हेल्दी विद कमल। थैंक यू।